الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل على الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں اللہ کا فضل ہے اس کا کرم ہے آج ہم لوگوں نے صحت کے ساتھ امن کے ساتھ ساتویں تراویح پڑھی ہے اور اس ساتویں تراویح کے اندر الحمدللہ ساتواں پارہ مکمل ہم لوگوں نے سنا ہے آپ الحمدللہ جانتے ہیں اس کا نام ہے وَإِذَا سَمِعُوا پارے کا نام اردو میں اس کا معنی ہوتا ہے جب ان لوگوں نے سنا کیا سنا ہے الحمدللہ میں تھوڑی دیر میں کہوں گا دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں پہلی سورت آپ جانتے ہیں اگر کل کے درس میں میرے ساتھ میں ہیں تو سورہ مائدہ کی 80 پر دو آیتیں کل ہوئی تھیں آیت نمبر 80 پر 3 سے یہ پارہ شروع ہوا ہے اور 120 آیتیں سورہ المائدہ میں ہیں تو پھر اس کے اندر 30 پر 8 آیتیں سورہ مائدہ کی ہوئی سورت المائدہ کی 30 پر 8 آیتیں ہیں اور سورة الانعام کی 110 آیتیں ہیں کل ملا کر الحمدللہ 140 پر 8 آیتوں کا یہ پارہ ہے ساتواں پارہ ہے کل جیسے میرا وعدہ تھا کہ پہلے سرسری نہیں کریں گے سرسری جو ہے وہ آخر میں رکھیں گے اس اعتبار سے اہم جو چیزیں ہیں اسے پہلے شروع کرتے ہیں وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ عَلَى الرَّسُولِ اور جب وہ سنتے ہیں اس کلام کو جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا ہے تو آپ دیکھیں گے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں اس حق کی وجہ سے جو انہوں نے پہچان لیا یقولون ربنا آمنا وہ کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لے کر آئے پس تو ہم لوگوں کو ان لوگوں میں شامل فرما دے جو تصدیق کرنے والے ہیں معزز دوستوں یہ پہلی آیت کریمہ پارہ نمبر 7 کی آیت میں نے دو بار پڑھی اور ترجمہ بھی میں نے آپ کے سامنے الحمدللہ مکمل اس آیت کا کیا ہے اس چیز کو سنتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی ہے یعنی قرآن مجید جب قرآن مجید کو سنتے ہیں ان کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے کن کے بارے میں یہ آیت اتاری گئی ہے کئی دفعہ آپ نے الحمدللہ ان کے تعلق سے سنا ہے آج ایک بار اور میں ان کے تعلق سے کہوں گا حبشہ کی طرف مسلمانوں نے دو مرتبہ ہجرت کی ہے حبشہ کی طرف مسلمانوں نے دو مرتبہ ہجرت کی ہے آدمی ہجرت اس وقت کرتا ہے جب آدمی مجبور ہو جاتا ہے ایسے ہی کوئی بھی آدمی اپنی زمین کو چھوڑنے کے لئے تیار نہیں ہوتا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین دو مرتبہ اپنے دین کو بچانے کے لئے مکہ جیسے عظیم شہر کو چھوڑ کر حبشہ کی طرف گئے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن امیہ الزمری ایک صحابی تھے ان کے ہاتھ میں ایک لیٹر دیا اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بادشاہ کے نام پر یہ لیٹر بھیجا کہا کہ ہمارے جو مسلمان تمہارے ملک میں آئے ہوئے ہیں ذرا ان کا خیال رکھنا سبحان اللہ آج میں ساری دنیا میں دیکھتا ہوں پوری دنیا کے اندر ایک ملک بھی ایسا نہیں ہے ساری دنیا میں بڑے شان سے لوگ کہتے ہیں 50 پر 6 ممالک ہیں 50 پر 7 مسلمانوں کے ممالک ہیں ویزا ختم ہو گیا اگر ہم وہاں رہ گئے سیدھے اٹھا کے جیل خانے میں ڈال دیں سیدھے کوئی ایک ملک بھی نہیں ہے ساری باتیں قرآن میں ہیں ساری باتیں حدیث میں ہیں مگر عمل کا جب موقع آتا ہے ساری دنیا کے مسلمانوں کے جتنے ممالک ہیں اپنے دروازے بند کر کے بیٹھے ہیں ایسا ایک ملک بھی ہمیں نظر نہیں آتا ہے یہ خط عمر بن امیہ الزمری رضی اللہ عنہ لے کر اس بادشاہ کے دربار میں پہنچے دو الگ الگ روایتیں یہ ایک روایت کے مطابق اس بادشاہ نے کہا کون ہے مسلمان بلاؤ میرے سامنے تو حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیڈر تھے سارے مسلمان آ کر کھڑے ہوئے سہمے سے ڈرے سے مسلمان اس لیے کہ وہاں سے دوڑ کر یہاں آئے ہیں اب یہاں سے بھی نکالے جائیں گے تو کہاں جائیں گے
बादशाह ईसाई है, बादशाह ने कुछ सवालात किए, उनमें से एक सवाल यह था बादशाह का, कोई चीज है जो तुम्हारे नबी पे उतारी गई है? मैं नौजवानों से कहता हूं, जाफर तैयार ने, जाफर तैयार हजरत अली के भाई हैं, हजरत अली के भाई हैं, एक भाई हजरत अली है रजी अल्लाह, एक भाई हजरत अकील हैं रजी अल्लाह, और एक ये हैं जाफर रजी अल्लाह। उन्होंने जो तकरीर की उस बादशाह के दरबार में, नौजवानों वो तकरीर जहन में रखने के लायक, नबी के बारे में उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज में तकरीर की, हम कैसे थे अल्लाह के रसूल के आने के बाद, हमारे हालात कैसे तब्दील हो गए। फिर कुरान मजीद की कुछ आयतें जाफर रजी अल्लाह अन्हु ने उसके दरबार में पढ़ी, सूरह मरियम हजरत जाफर ने पढ़ना शुरू किया, सुभान अल्लाह। बहुत सारे लोग, हमें कभी कभी, बहुत कम शायद ऐसा होता होगा कि हम कुरान पढ़े हों और हमारे आंखों से आंसू बहे हों, बहुत कम हमारे साथ ऐसा होता होगा। मैं उल्टा देखता हूं लोगों को, सीरियल देखकर आदमी रो रहा है, फिल्म का क्लाइमेक्स देखकर आदमी रो रहा है, और अजीब अजीब पुराने पुराने गाने अकेले में बैठकर उसके बचपन के गाने याद करके डाल डाल के रिपीट कर करके हजारों लाखों करोड़ों मुसलमान हैं, गाने सुन सुनकर रो रहे हैं। कुरान सुनकर, कुरान सुनकर कितने मुसलमान रोते हैं मुझे पता नहीं है, मुझे पता नहीं है मैं जो बोल रहा हूं सही है गलत है, सही है गलत। रमजान में तुम्हारा ईमान बड़ा हुआ है, बूस्ट हुआ हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह इसे बाकी रखे सारी जिंदगी भर। गैर रमजान में कई मरतबा चांद दिखा नहीं दिखा, मालूम ऐसा होता है गाने बजने शुरू हो जाते हैं, समझ लीजिए चांद दिख गया है, ईद का चांद कह रहा हूं, गाने बजने शुरू हो जाते हैं, म्यूजिक पता नहीं शुरू हो जाती है मुसलमानों के इलाकों में और कारों के अंदर डक शुरू हो जाते हैं, समझ लीजिए चांद दिख गया है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हजरत जाफर ने जब पढ़ा, ईसाई बादशाह है, सारे उलमा को पहले ही जमा कर लिया, अपने उलमा को, ईसाई उलमा को उसने जमा कर लिया था। जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब सूरह मरियम की आयतें पढ़ी, तर्जमा करने वाले ने तर्जमा किया, इसके अंदर बात थी कैसे ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा किया, उनकी अबदियत, उनकी रिसालत, और मुजीजाना तरीके से अल्लाह ताला ने जो उनको पैदा किया है, ये सारी बातें उसमें, और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की पाक दामनी का तस्किरा जैसे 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 सुनता गया, वो हबशी नजाशी बादशाह सुभान अल्लाह, उसकी आंखों से आंसू बराबर जारी हो गए। सिर्फ वो अकेला नहीं रोया, उसके साथ साथ जितने लोग बैठे थे सारे के सारे रोने लगे। अल्लाह ने कुरान मजीद में आयत उतारी, वइज़ा समिउ मा उन्ज़िला इला रसूल, वइज़ा समिउ मा उन्ज़िला इला रसूल। इस वाक्य को कुरान की इस आयत को मिला लीजिए, इतनी अच्छी समझ में आएगी आयत करीमा, जब वो सुनते हैं उस चीज को जो रसूल पर उतारा गया है, आप देखेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं, सुभान अल्लाह। ये नसारा थे, ये नसारा थे जो रो रहे थे। पहली बात इसमें मुझे आपको बतानी है, दो पैगाम आपके हवाले दूंगा, हवाले करूंगा, फिर इंशाल्लाह दूसरे मजमून की तरफ मैं जाऊंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दो बादशाहों की तरफ खत भेजा आपने, एक तो नजाशी की तरफ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इसे तौफीक अता फरमाई, यह मुसलमान हो गया नजाशी बादशाह, मुसलमान हो गया। और जब मरा यह बादशाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, वही के जरिए से मालूम हुआ नजाशी का इंतकाल हो गया है। यह वाहिद हदीस है, अकेली हदीस है, जहन में रखो, बुखारी की हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सहाबा को लेकर एक मैदान में जमा हुए, आपने उसकी जनाजे की नमाज गायबाना तौर पर, उसकी जनाजे की नमाज आपने मैदान में पढ़ी, कहा यह तुम्हारा भाई है। क्या कहा नबी ने? एक बादशाह परवाह नहीं किया, कौन क्या कहेगा, हुकूमत क्या बोलेगी, सारी हुकूमत ईसाइयों की है, मैं मुसलमान हो गया तो मुझे छोड़ेंगे क्या, कुछ भी नहीं सोचा उसने। एक दूसरा बादशाह है, अल्लाह के रसूल ने उसके पास भी खत भेजा, नाम नाम बल्कीस, बोले हिरकल, सुभान अल्लाह, हिरकल बादशाह। अब गौर करो, उसके पास जब खत आया, इतना यकीन है उसे हिरकल बादशाह को कि अल्लाह के रसूल सच्चे पैगंबर, पूरा यकीन है। उसने कहा कि इस वक्त मक्के के कोई लोग हमारे पास हैं क्या, कैसर और किसरा का बड़ा बादशाह हो, कहा है, अबू सुफियान को सामने लेकर आए, लोगों को पीछे खड़ाया, अबू सुफियान को सामने खड़ाया, सवालात शुरू किया। कुरान नहीं पढ़ा था वो, उसने पढ़ा था अपनी किताबें, मगर एक सच्चे नबी की अलामत उनकी जो किताबों में मौजूद थी उसने टेस्ट लेना शुरू किया, कहा इस रसूल के बारे में इसका नसब बताओ। क्या जी, क्या कहा, क्या पूछा उसने, नसब, क्या बोलते हैं नसब, किसको बोलते हैं नसब, किसे कहते हैं,
नसब किसे कहते हैं? मैं टैनी रोड में दर्ज दे रहा हूं ना, मैं तो मुझे टैनी रोड को जहन में रखना चाहिए। नसब किसे कहते हैं? तो मैं कोई लफ्ज बोल के मैं गुजर गया, आप नहीं समझेंगे, फायदा क्या है बोलकर मुझे? ये बुखारी का लफ्ज है। ये नसब पूछा उसने, इस पैगंबर का नसब क्या है? फैमिली ट्री। क्या बोलते हैं नसब को? अब आएगा दिमाग में, फैमिली ट्री। अच्छी उर्दू में शजरा नसब बोलते हैं, शजरा इनके वालिद, इनके वालिद, इनके वालिद। तो अबू सुफियान ने जवाब दिया, हमारे में सबसे बेहतर नसब है उसका। दूसरा सवाल उसने किया, कोई आदमी इस पर ईमान लाने के बाद कभी इसे छोड़ के चला जाता है, मुर्तद होता है? अबू सुफियान ने कहा, ऐसा नहीं होता है। सुभान अल्लाह, तुम्हारे उनके बीच में कभी जंगें हुई हैं? अबू सुफियान ने कहा, हुई हैं, कभी हम जीते हैं, कभी वो जीते हैं। इतनी गारंटी है हिरकल को। हिरकल ने कहा, मेरे पैरों के नीचे जो जमीन है उसका भी वो मालिक हो जाएगा। सुभान अल्लाह, वो सच्चा नबी है। मगर जब उसने अपने आवाम के सामने बात को रखा, अवाम के सामने, अपने उलमा के सामने बात को रखा, वो लोग नहीं माने। प्रेशर में आकर हिरकल ने तस्लीम नहीं किया। सुभान अल्लाह, तस्लीम। दो बादशाह, एक बादशाह ने मान लिया, अल्लाह ने उसे तौफीक अता फरमाई, दूसरे बादशाह ने नहीं मारा। ये पहला पैगाम। दूसरा पैगाम मेरे भाइयों, अल्लाह मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अक्सर लोग, मैंने चौथी या पांचवीं तरावी में भी मैंने तुम्हारे सामने कहा है, अक्सर लोग कहते हैं हमारा दिल नहीं लगता है नमाज में, इसलिए कि आयतें समझ में नहीं आती हैं। होता नहीं होता है, अगर यकीन मानो समझ में आने शुरू हो जाए। अल्लाह का कलाम ये इसलिए उतारा गया है ताकि हम समझ सकें। अगर ये समझ में आनी शुरू हो गई, इंशाअल्लाह ताला आप उससे मोहब्बत करना शुरू करेंगे, नमाज में दिल लगेगा, खुशू तारी होगा इंशाअल्लाह ताला, और इंशाअल्लाह ताला हम भी हमारे आंखों से आंसू निकालेंगे। आज ही की नमाज तरावी में मैंने पहली बार जब कहा, कई भाइयों की आंखों में मैंने आंसू देखा। आज की नमाज तरावी में आयत नंबर 118, क्या नंबर है? आयत नंबर 118 हाफिज साहब ने पढ़ाया है, वो 118 नंबर की आयत। सुभान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आयत नंबर 118 सूरह अल माईदा की आयत करीमा। इशा की नमाज के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फातिहा के बाद इस आयत को पढ़ना शुरू किया। फजर की नमाज तक अल्लाह के रसूल इसे पढ़ते रहे। मेरी बात समझ में आई? रुकू में भी आपने पढ़ाइए, सजदे में भी आपने पढ़ाइए, रोते रहे पढ़ते रहे, रोते रहे पढ़ते रहे। सही मुस्लिम की हदीस है, जैसे मैंने कहा उसके कर्म से कई साल मैंने इस आयत पर तुम्हारे सामने कहा है। अल्लाह अज़्ज़ वजल को हजरत जिब्राइल को भेजना पड़ा, बहुत रोए नबी, बहुत रोए अल्लाह के रसूल। आज की नमाज तरावी में है, आपने गौर भी नहीं किया होगा, आयत आपके सामने ऐसे गुजर गई होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रोए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, अल्लाह ने भेजा जिब्राइल को, और आकर जिब्राइल ने पूछा, अल्लाह पूछ रहा है आप रो क्यों रहे हैं? अल्लाहु अकबर जी, मैं मेरे साथ जो 2004 से लगे हुए हैं उनको पूछना चाहता हूं, क्यों रो रहे थे नबी करीम सल्लल्लाहु वसल्लम? क्या जवाब दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? जो मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह कुछ भाई हैं जो तकरीबन 18-19 साल से मेरे साथ चल रहे हैं, सुभान अल्लाह, क्यों रो रहे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? यही एक दलील भी बनती है, किसी आयत को दुआ समझकर सजदे में पढ़ा जा सकता है, वरना तो कुरान सजदे में नहीं पढ़ा जा सकता, कुरान सजदे में नहीं पढ़ा जा सकता। यह एक हदीस दलील बनती है, किसी आयत करीमा को दुआ समझकर अब सजदे में पढ़ सकते हैं। नबी ने इसको क़याम में पढ़ा, रुकू में पढ़ा, सजदे में पढ़ा, जमीन भीग गई, उतना रोए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिब्राइल आकर पूछे, आप रो क्यों रहे हैं? अल्लाह ने मुझे भेजा है पूछने के लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब क्या था जानते हैं? कुछ भाई जान रहे हैं मगर नहीं बोल रहे हैं, मैं जानता हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही लफ्ज बोले, क्या बोले? उम्मा, उम्मा बोलो ना, उम्मती। क्या बोले? मेरी उम्मत। बस इतना ही था, मेरी उम्मत। कयामत के रोज मेरी उम्मत का क्या होगा? कयामत के रोज मेरी उम्मत का यही बस जवाब था। सुभान अल्लाह, वापस गए जिब्राइल अलैहिस्सलाम। अल्लाह अज़्ज़ वजल पहले से जानता है, अल्लाह अज़्ज़ वजल से कहा, मोहम्मद ने कहा है कयामत में उनकी उम्मत का क्या होगा। अल्लाह ने जो जवाब दिया सही मुस्लिम की हदीस में आयत नंबर 118 में, वो जवाब मौजूद है। जाओ मोहम्मद से कहो, अब ये पढ़ लो मेरे साथ, इन्ना
زور سے بولو سنرضيك في امتك ولا نسوءك. اللہ اکبر. یہ رو رو کر رو رو کر رو رو کر نبی نے مانگ لیا, یہ اللہ سے مانگ لیا, رو رو کے مانگ لیا, اسے ساری رات روئے اسے مانگنے کے لیے. انا سنرضيك في امتك, تمہاری امت کے بارے میں ہم تم کو راضی رکھیں گے, تم کو ہم رسوا نہیں کریں گے, تمہاری امت کے بارے میں ہم تم کو راضی رکھیں گے, تمہیں رسوا نہیں کریں گے. سبحان اللہ, ساری رات اللہ کے رسول, آپ کو شاید پتا بھی نہیں چلا آیت کیسے گزر گئی تمہارے سامنے سے. سبحان اللہ. جانتے ہیں کون سی آیت ہے, کون سی آیت ہے جانتے ہیں؟ نمبر تو ذہنوں میں بیٹھ گیا ہے, آیت جانتے ہیں جی؟ آیت جانتے ہیں, جاننا چاہتے ہیں؟ ان تعذبہم, پڑھ لو نا کم سے کم, ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانك انت العزیز الحکیم. ان تعذبہم, اگر تو عذاب دینا چاہے اے اللہ یہ تیرے بندے ہیں تو دے سکتا ہے. ان تعذبہم فانہم عبادک, تو اگر عذاب دینا چاہے یہ تیرے بندے ہیں, کون تجھے روکنے والا ہے؟ وان تغفر لہم, اگر تو چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے. وان تغفر لہم فانك انت العزیز, تو زبردست ہے, تو حکمتوں والا ہے, اگر تو چاہے تو یہ گنہگار بندوں کو معاف بھی کر سکتا ہے. یہ ایک ٹکڑے کو اللہ کے رسول نے ساری رات پڑا ہے. سبحان اللہ. اللہ ہمیں بھی تھوڑا بہت قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اتنا بڑا کلام جنات سمجھ رہے ہیں, جنات عیسائی سمجھ رہے ہیں. سبحان اللہ. آج بھی میں دیکھتا ہوں بڑے بڑے ڈاکٹر, بڑے بڑے ڈاکٹر جو آج بھی مسلمان ہو رہے ہیں, دنیا کتنی بھی کوشش کر لے اللہ کی قسم اسلام کے اس طوفان کو روک نہیں پائے گی میرے بھائی, نہیں روک پائے گی. علامہ اقبال نے بڑا اچھا کہا, اللہ ان کی قبر کو نور سے بھرے, اللہ ان کی غلطیوں کو معاف فرمائے. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. کیا لفظ؟ فطرت سمجھتے, نیچر. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, اتنا ہی ابھرے گا جتنا دباؤ گے. تم جتنی کوشش کر لو یہ کھڑے گا نہیں, ہے یہ طوفان ہے, بہا کے لے کر جائے گا. سبحان اللہ. اس کی فطرت میں اللہ نے لچک دی ہے. جو بھی آدمی قرآن پڑھتا ہے بڑے بڑے لوگ رونا شروع کر دیتے ہیں, یہ کلام ایسا ہے. سبحان اللہ. اللہ ہمیں بھی قرآن پڑھ کر تاثیر لے کر اللہ ہمیں رونے کی توفیق عطا فرمائے. کل جن بھائیوں نے کہا آپ اہم اہم بولیے, میں اہم اہم پر آ رہا ہوں, کیا بھائی اسے جاری رکھیں گے یا کل کا پیٹرن برابر ہے؟ کچھ تو بولو. اسے جاری رکھیں گے, ایک دو ہی ہوگا اس میں, بعد میں بس سرسری بول کے ختم کروں گا انشاءاللہ تعالی. دو اچھی بات, ایک یا دو ہی چیزیں ہو سکیں گی اس کے بعد جو مضمون بتائے گئے ہیں. میں نے ہر سال اسے کہا ہے مگر جتنے یہاں بیٹھے ہیں شاید سب کو اس کی ضرورت ہے. آیت نمبر 80 پر 9, آیت نمبر 80 پر 9, ہم میں سے ہر آدمی قسم کھاتا ہے, کھاتا ہے قسم, زندگی میں قسمیں ہم کھاتے ہیں. قسم اگر کھا لیں تو قسم کا کفارہ کیا ہے, اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں آیت نمبر 80 پر 9 پڑھیں انشاءاللہ تعالی, آپ کو قسم کا کفارہ مل جائے گا. اس سے بڑھ کر اس آیت پر میں کچھ نہیں کہوں گا. ہر سال میں نے کہا ہے اس لیے میں آگے بڑھنا مناسب سمجھتا ہوں. کیا بولتے ہیں, کیا بولتے ہیں؟ مارنے کی طرح دیکھ رہے ہیں, کیسا بڑھ جاتی جی تمہیں, ایسا سنا بنگلور والے بولتے ہیں, کیسا جی بڑھ جاتی تمہیں جی. قسم کے بارے میں تین قسم کی قسم ہے. یہ قسم پر اللہ عز و جل پکڑ نہیں کرتا ہے. آدمی جو بار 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 یاد رکھو, ایک عہد کرو, بلکہ میرے پاس ایک عہد کرو انشاءاللہ تعالی, قسم نہیں کھانا کبھی بھی. زور سے بولو. ہاں خواتین ہیں نا, الحمدللہ خواتین, آپ بہنوں سے بھی گزارش ہے قسم نہیں کھانا. ہمارے دین میں قسم کھانا اچھی بات نہیں ہے. اکثر جھوٹا آدمی قسم کھاتا ہے, اکثر جھوٹا آدمی قسم کھاتا ہے. اس لیے آپ اپنے آپ کو اتنا وزندار بناؤ, اتنا وزندار بناؤ, تمہاری بات میں اتنا وزن ہو کہ تمہیں قسم سے اس میں وزن ڈالنے کی ضرورت نہ پڑے انشاءاللہ. اللہ نے رسول سے کہا لا تطع کل حلاف مہین, زیادہ قسمیں والے کی بات, قسم کھانے والے کی بات مت سنو. آپ اطاعت مت کرو جو زیادہ قسمیں کھاتے ہیں, ان کی بات مت سنو, پہلی چیز ہے. دوسری چیز, اگر قسم کھانا ہے تو صرف اللہ کی کھائیں گے انشاءاللہ جی. اللہ کے علاوہ امی کی قسم بھی جائز نہیں, ابا کی قسم بھی جائز نہیں, کسی کی بھی نہیں, اللہ کی قسم کھائیں گے. تیسری چیز, سبحان اللہ, قسم کے اندر اگر کوئی جھوٹی قسم کھاتا ہے یہ کبیرہ گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے جھوٹی قسم. میں چھوٹے چھوٹے چیزوں کو دیکھتا ہوں, کیا عجیب لوگ ہیں.
जी मैं वो किस्सा भूलना भी नहीं चाहता। यहां हरम के अंदर, हरम में निकल कर गए तो सुभान अल्लाह, ये जो रोड है क्या नहीं रोड, यहां हरम है, यहां पर लोग अल्लाह हिफाजत फरमाए कुरान लेकर वजू बनाकर झूठी कस्में खाते हैं, जरा भी डर नहीं है लोगों को, राई के दाने के बराबर भी लोगों के सीनों में डर नहीं है, जानते हैं मैं झूठ बोल रहा हूं, उसके बावजूद चार पांच बच्चों को भी बुला लेते हैं, ये बच्चा की कसम क्या बोलते हैं, वो तो जायज ही नहीं है पहली बात, सुभान अल्लाह, अल्लाह मुझे गारत कर दे अगर मैं झूठ बोल रही हूं, अजीब कस्में खाते हैं, झूठी कसम कभी नहीं खाना इंशाल्लाह जी, ये कबीरा गुनाह है, इसका इसका जो कफारा है वो तौबा है, ये कसम है हम कभी कभी खाते हैं, अच्छी चीज है वो। मैंने बयान सुना रमजान के महीने में और मैंने आहद कर लिया इंशाल्लाह ये गुनाह मैं छोड़ दूंगा, आइंदा मैंने कभी नहीं करूंगा, उस पर मैंने कसम भी खा ली इंशाल्लाह अल्लाह की कसम ये गुनाह मैं नहीं करूंगा, मैं गीबत नहीं करूंगा, और मैंने कर दी गीबत, कसम खाकर मैंने गीबत कर दी सुभान अल्लाह। ऐसी कसम का कफारा क्या है, अगर आदमी किसी अच्छे काम के लिए, अजम के लिए, कुछ छोड़ने के लिए कसम खा रहा है और वो कसम को तोड़ दे रहा है तो क्या करना चाहिए, मैं कह देता हूं, बात आगे लेकर जाता हूं। तीन बातें अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने बयान की हैं, इसलिए कि मैं 18-19 बार बोला हूं ये तीन बातों को, मैं चाहता हूं एक एक बात इधर से आ जाए इंशाल्लाह। कसम का कफारा क्या है, एक बात बिस्मिल्लाह, कहते भाई आखिर का पहले रख डाले तुम्हें, मगर बोले जवाब, जज़ाकअल्लाहु खैर, बोले जवाब तो बोले कम से कम जी, गुलाम को आजाद करना सुभान अल्लाह, चलिए ठीक है। दो, तीसरा 10 लोगों को खाना खिलाना या फिर कपड़ा पहनाना, जज़ाकुमुल्लाहु खैर बारकअल्लाहु, मतलब हैं लोगों को इल्म है अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फजल करम से। इसके बाद की जो आयत करीमा है, आगे बढ़ते हैं, कसम की आयत अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गई है, वक्त भी हमारा मुकम्मल हो रहा है इंशाल्लाह ताला। मैं जरा सरसरी तौर पे बोलकर एक चीज आप मुझे बोलिए उस पर मैं बोल देता हूं इंशाल्लाह। शराब लफ्ज है, आइंदा सामने आ रहा है, शराब, जुआ, आस्थाने और फाल निकालने के तीर, चार बातें अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक आयत में बयान फरमाई। आयत का नंबर है 90, आयत का नंबर 90 है। चार बातों को अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने एक साथ हराम किया और उसके बारे में अल्लाह ने कुछ बातें कही, यह आइंदा मजमून आ रहा है। इसके बाद आयत नंबर 100 में अल्लाह तबारक व तआला ने, ज्यादा अल्लाह के पास कोई माने नहीं रखता, ठीक है, तादाद ज्यादा अल्लाह के पास माने नहीं रखती, लोग ज्यादा अल्लाह के पास माने नहीं, इबादत ज्यादा ये माने नहीं रखती, थोड़ी चीज हो मगर क्वालिटी की हो, समझ में आई बात, आप हराम इतना खर्चा करें कोई फायदा नहीं है, हलाल इतना खर्चा करो उस हराम पर भारी है। कुरान मजीद किया है, कुल ला यस्तवी अल खबीस वत तय्यिब, कह दो आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खबीस और तय्यिब कभी बराबर नहीं हो सकते, गंदगी और अच्छाई कभी बराबर नहीं हो सकते, बड़ी बेहतरीन कुरान मजीद की आयत करीमा है। उसके बाद जो मजमून है सुभान अल्लाह, 101 नंबर की आयत में एक मजमून है, अल्लाह ज्यादा सवालात मत करो, ज्यादा सवालात मत करो, और उसी मजमून के तहत एक हदीस बयान की गई है, आज नौजवानों को उस हदीस की बड़ी सख्त जरूरत है। अगर किसी मुसलमान ने ऐसी चीज के बारे में सवाल किया जो हराम नहीं थी, इसके पूछने से वो चीज हराम हो गई, वो सबसे बड़ा मुजरिम है मुसलमान। इसी के अंदर उस हदीस को भी बयान कर दिया गया, आयत नंबर 117 और 118 अभी मैंने कुछ देर पहले आपके सामने कहा, मेरे दिल के बड़े करीब आयत है, एक नबी की आजीजी और अपनी वालिदा के बारे में सवाल, एक पैगंबर अल्लाह अज़्ज़ा वजल के सवाल का जो जवाब दे रहे हैं सुभान अल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह सवाल कर रहा है और ईसा अलैहिस्सलाम उस सवाल का जवाब दे रहे हैं। अल्लाह का सवाल यह है, वइज़ क़ाल अल्लाह या ईसा बिन मरियम, याद करो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा कभी मौका मिले अगर आज मैं ना भी कहूं, इन आयतों को पढ़ लेना इंशाल्लाह ताला, दिल नरम होगा इंशाल्लाह, दिल नरम होगा इंशाल्लाह ताला। याद करो उस माहौल को, नबी को अल्लाह कह रहा है, जब अल्लाह ईसा को नहीं छोड़ेगा, अल्लाह ईसा से पूछेगा, वो इस कॉल अल्लाह या ईसा बिन मरियम अअंत कुल्त, कैसा लफ्ज है, कैसा लफ्ज है, अअंत कुल्त, क्या तुमने कहा, क्या तुमने ये लोगों से कहा था, अअंत कुल्त लिन्नास इत्तखिदूनी व उम्मिया इलाहैन मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर मुझे और मेरी मां को माबूद बना लो, ये तुमने लोगों से कहा था। सुभान अल्लाह, अल्लाह पैगंबरों को नहीं छोड़ रहा है, अल्लाह मुझे आपको छोड़ेगा जी, अल्लाह ईसा को नहीं छोड़ रहा है, अल्लाह ईसा से सवाल कर रहा है, अब एक नबी का जवाब,
क्या बेहतरीन जवाब है आज की नमाज तरावी में आयत नंबर 117 118 में, ये दोनों आयतों में उस नबी ने जबरदस्त जवाब दिया है। अगर मौका मिले वो जवाब मैं तुम्हारे सामने कहूंगा। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल अनआम की 110 आयतें हैं। इन 110 आयतों के अंदर सरसरी सुन लीजिए, कोई एक चीज पर जरा बोलकर बात इंशाल्लाह खत्म करेंगे। 40 पर 4 नंबर की आयत कौन सी, कौन कौन इस आयत को पढ़ेंगे? अगर मैं नहीं भी बोला तो पढ़ना, पूरी मजलिस में 5 आदमी आएंगे, पूरी मजलिस में पढ़ना रहता तो यहां कहीं को आते थे, हमें कहीं को आते, पढ़ना रहता तो यहां बढ़ जाते, तुम नाटा को हमें बैठ को हमें दर्श देते जी। कौन पढ़ेंगे भाई? सुभान अल्लाह। जो लोग जालिम है ना, ये आयत में है, जो लोग गुनाह करते हैं गुनाह करते हैं जुल्म करते हैं, इसके बावजूद उन्हें कामयाबी क्यों मिलती है? क्या आयत है? सुभान अल्लाह। गुनहगारों को कामयाबी क्यों मिलती है? गुनाह करने वाला आगे क्यों बढ़ रहा है? सुभान अल्लाह। यह आयत है, फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिह, जब उन लोगों ने भुला दिया उस चीज को जिसकी नसीहत उन्हें की गई, फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शय, हमने हर चीज का दरवाजा खोल दिया उनके लिए, सारी दुनिया उनके लिए हमने खोल दी। ऐसा अल्लाह क्यों करता है? जालिमों को अल्लाह ऊपर क्यों उठाता है? जालिमों को अल्लाह कामयाबी क्यों देता है? इस आयत में अल्लाह ने जवाब दिया है। इसीलिए मैंने कहा पढ़ो, दिल को सुकून मिलेगा इंशाल्लाह, दिल को सुकून मिलेगा। आखिर अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों को कामयाबी दे क्यों रहा है? सुभान अल्लाह। आयत नंबर 50 पर 2, क्या नंबर? बड़ी प्यारी सी आयत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अतराफ गरीब सहाबा रहते, हमेशा गरीब रहते। हजरत बिलाल रजी अल्लाह गुलाम थे, आजाद हुए थे। सुहेब रूमी रजी अल्लाह ये भी बड़े गरीब सहाबी थे, हमेशा अतराफ में बैठे रहते। मालदार जो कुरैश हैं वो आए अल्लाह के रसूल से, उन्होंने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा और इनका मकाम अलग है, हम इनके साथ कभी बैठ नहीं सकते। सुभान अल्लाह। मुसलमानों, जहां तक मेरी आवाज जा रही है, जितने मुसलमान मुझे सुन रहे हैं ये रिकॉर्डिंग के जरिए से हो या मुझे लाइव जितने भी सुन रहे हैं, कुरान की आयत करीमा सुभान अल्लाह आज भी मैं मुसलमानों में देख रहा हूं। वो जो जुहला में था, अबू जहल में, अबू लहब में, वो जो बड़े बड़े कुरैश के सरदार थे, उन्होंने आकर नबी से कहा ये किसी जमाने में हमारे गुलाम थे, आज तुम्हारे पास बैठे हैं, हम और ये दोनों बराबर नहीं हो सकते, जब भी हम आएंगे ये यहां नहीं बैठेंगे, हमारा दोनों का मकाम अलग है। आपको अब समझ में आएगा, तुम्हारी जबान में बोलता हूं, ये थर्ड क्लास लोग, क्या बोलते लोग, हमारा खानदान कहां है, ये थर्ड क्लास लोग हैं। अच्छा, और अच्छा खुल के बोलता हूं, व्हाइट कॉलर, क्या क्या लफ्ज है, व्हाइट कॉलर, ब्लू कॉलर, पता नहीं कितने कॉलर तुमने बना रखे हैं, सुभान अल्लाह। और जब अपने खानदान की शान पर आते हो, शान पर आते हो तो क्या क्या बातें तुम करते हो, सुभान अल्लाह। ये जुहला आकर वो जमाने के जमाने जाहिलियत के नबी से कहते हैं जब हम आएंगे बिलाल को हटा देना, किसको, हजरत बिलाल को हटाना, सुहेब रूमी को हटाना, और कुछ 5 सहाबा का नाम सुभान अल्लाह उसमें लिया गया है, इनको यहां से हटा देना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तड़प देखो, चलो कम से कम इस बहाने से इन्हें कुरान तो सुनेंगे, हो सकता है पहले पहले मैं हटा दूं, बाद में इनको कुरान सुनाता जाऊं तो ये मुसलमान हो जाएंगे। इस तड़प से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, तुम्हारी बात मैं मान लेता हूं। अब उन लोगों ने एक और कंडीशन लगाई, उनका कंडीशन ये था आप लिख कर देना जब भी हम आएंगे उस वक्त में ये गरीब हमारे साथ नहीं बैठेंगे। सुभान अल्लाह जी। नमाज में तो खड़े होता है मुसलमान, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, चुप। ये परेशानियां नहीं आ रही जी, ये जो लोग हमारे ऊपर मुसल्लत है ना, हमारे गुनाहों से, हमारे तकब्बुर, क्या तकब्बुर है मुसलमानों में, क्या गुरूर है मुसलमानों के अंदर, सुभान अल्लाह। क्या पैसों का गुरूर, किसी को एजुकेशन का गुरूर, ये गुरूर की वजह से अल्लाह ये चाय वाले को हमारे ऊपर मुसल्लत किया है। जी हां, कम गुरूर नहीं है मुसलमानों को, कम गुरूर नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला हम मुसलमानों के अंदर अच्छे अखलाक पैदा फरमाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लिख कर भी देता हूं, जब तुम आओगे ये गरीब नहीं बैठेंगे। सुभान अल्लाह, गरीब नहीं बैठे। अली को बुलाए, किसको, और जी हजरत अली लिखना पढ़ना अच्छा जानते थे, आओ लिख कर दे दो इनको, जब भी आएंगे रुअसाए कुरैश, कुरैश के रईस जब भी आएंगे गरीबों को हटा देंगे। सुभान अल्लाह। हजरत अली ने लिखना शुरू किया, उसे अल्लाह ने आयत उतारी है, आयत नंबर 50 पर 2 सूरह अल अनआम, वला तत्रुदिल्लजीना
يدعون ربهم بالغداة والعشي, हटाओ नहीं उन लोगों को, धुतकारो नहीं, क्या लफ्ज है, धुतकारो नहीं उन लोगों को जो सुबह शाम अल्लाह को पुकारते हैं, जो सुबह शाम अल्लाह को पुकारते हैं। नबी ने वो सहीफा उठाया और ऐसे फेंक दिया और वो गरीबों को सामने बुला लिया। सुभान अल्लाह, आज वो भी एक आयत करीमा गुजरी है नमाज तरावी के अंदर। फिर 65 नंबर की एक आयत करीमा है, तीन किस्म का अजाब होता है। आखिर में लास्ट जो तरावी का हिस्सा था, एक बड़ी अच्छी बात सुभान अल्लाह, बल्कि एक चीज और है आपके हवाले, वो भी मैं कर दूं इंशाल्लाह तबारक व तआला। सारे कुरान में इंशाल्लाह आपको अच्छा लगेगा, हो सकता है इसी पर बात मैं आज की खत्म करूं। 25 नबियों का नाम है, कितने, सारे कुरान में। आज की अकेली नमाज तरावी में आपने एक साथ 18 सुन लिया है, कितना। आज की नमाज तरावी में आखिरी रकत से पहली रकत में 25 में से 18 आज आपने सुन लिया है, सुभान अल्लाह। बाकी रहे कितने, 25 में 18 गए तो रहे कितने, एक रकत में, एक ही रकत में। सुभान अल्लाह, तिलका हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमी नरफ़ऊ दरजातिम मन नशा इन रब्बका हकीमुन अलीम ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته إبراهيم وداود। अब जरा पढ़ लें उसे, इस वक्त इस्तेहजार साथ नहीं दे रहा है, पढ़ें उस आयत करीमा को आप, 83 नंबर की, 84 नंबर की आयत जरा पढ़ें इंशाअल्लाह ताला। आप एक साथ अल्लाह ने जिक्र किया, पैगाम अल्लाह का यह है, उस बस वो आपके हवाले कर दो। ये 18 पैगंबर भी अल्लाह कह रहा है, ये 18 के 18 पैगंबर भी अगर शिरक करें इनके सारे आमाल में बर्बाद कर दूंगा। 18 पैगंबर भी जितनी भी मेहनत जिंदगी में कर लिए हैं अगर वो भी शिरक करते हैं तो सारे आमाल में बर्बाद कर दूंगा, तो हमारा क्या है। सुभान अल्लाह, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं, वक्त हमारे पास हो चुका है, अल्लाह से दुआ है अल्लाह अज़्ज़ वजल कुरानी मजीद को समझ कर पढ़ने के अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। एक बड़ी अहम आयत छूट गई है, मुझे बोलना चाहिए था, आइंदा अगर कभी उसका जिक्र आए तो मैं ज़रूर कहूँगा। वो चार चीज़ों के बारे में मैं चाहता भी था, वक्त साथ नहीं दे रहा है, शराब के बारे में, जुए के बारे में, फाल के बारे में, और आस्थानों पर जो कुर्बानियां दी जाती हैं उसके बारे में किसी और मौके पर इंशाल्लाह मैं कहूंगा। अल्लाह से दुआ के साथ बात खत्म करते हैं, अल्लाह से दुआ है अल्लाह अज़्ज़ वजल कुरान का हक अदा करने के अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। इस दौर में मुसलमानों पर जो परेशानियां हैं अल्लाह उन परेशानियों को दूर फरमाए, अल्लाह उन परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह इस्लाम को इज्जत दे, अल्लाह मुसलमानों को इज्जत दे, अल्लाह मुसलमानों को अमन की जिंदगी अता फरमाए, अल्लाह दुश्मनों के लिए काफी हो जाए, अल्लाह ऐसे अमल की तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वो नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।